So hello guys, welcome back to Ozone Classes, and in this video we will be talking about a very crucial topic that is chemi-osmotic hypothesis. तो सबसे पहली बात तो हमने ETS की बात कर ली है. So we talked about the electron transport system. बात क्या हुई थी दोस्तों, उसको एक बार revise कर लेते हैं सिर्फ दो मिनट के अंदर अंदर. This is the inner membrane of mitochondria where all the complexes are situated. Okay, what are the complexes? Let's say there is complex 1, there is complex 2, complex 3, complex 4 and so on. So, इनके बीच में आपके electrons की जो transfer थी, वो पूरी हो चुकी थी. And some of the protons, okay, which were generated over here, यहाँ पर कुछ protons आपके generate हुए थे. किस हिसाब से? This is the matrix region. And here, your NADH molecules and your FADH2 molecules are present, जो कि बने थे आपके Krebs cycle के दौरान. अब इनको जब आप oxidize करेंगे by complex 1 and complex 2, तो जाहिर सी बात है कि यहाँ से कुछ protons pump करे जाएंगे in this particular area. Okay? यहाँ पर कुछ protons आपके pump किए गए. Now these protons accumulate in this intermembranal surface. यहाँ पर जो आपके protons accumulate हो गए थे, वो यहाँ पर positive charge जो है आपका create करते हैं. This is a difference between charge. यहाँ पर अगर आपका बहुत सारे प्रोटॉन है, बहुत सारा पॉजिटिव चार्ज है, तो alternatively, if you will think in a relative way, then here it is going to be negative charge. This is a gradient, or this is a difference which is formed over here. और इसे आप लोग बोलते क्या है? इसे आप लोग बोलते हैं electrochemical gradient. Okay? Electrochemical gradient, and to be very precise on this, it is your proton gradient. Now, what membrane suggests? Membrane हमेशा stabilized रहना चाहती है, तो वो ये कहेगी कि यार यहाँ पर जो protons हैं, इनको कुछ को इस तरफ pump कर दो, जिससे कि overall charge जो है आपका balance हो जाए. But they cannot be pumped in a very simple way. Why? Because यहाँ पर या तो हमें energy देनी पड़ेगी pump करने के लिए, ये खुद से वहाँ नहीं जाएंगे, क्योंकि आपकी जो plasma membrane है, charged ions को इतनी आसानी से pass होने नहीं देती. So there are some specialized protein complexes which let these proteins to be transferred from this particular end to this end of the membrane. Okay? इस end से इस end पर आपके protons को pump किया जाता है. अब यही जो diagram है, ये as it is उठाकर मैंने यहाँ पर रख दिया. This is your inner mitochondrial membrane. Okay? Inner mitochondrial membrane आपकी ये वाली है. Membrane है तो जाहिर सी बात है, दो अलग-अलग parts होंगे, दो अलग layer होंगे, क्योंकि lipid bilayer होती है ना friends. तो यहां पर ये आपका एक लेयर है मेम्ब्रेन का, दूसरा लेयर ये है, इसको आप एक्सटेंड कर सकते हो. ऑलराइट, दिस इज द बेसिक केस. हियर इट इज व्हाट, हियर इट इज द मैट्रिक्स, और यहां पर आपका इंटर मेम्ब्रेनस स्पेस है जिसमें ऑलरेडी आपके प्रोटॉन्स पंप किए जा चुके थे. सो देयर आर अ लॉट ऑफ प्रोटॉन्स व्हिच आर प्रेजेंट ओवर हियर क्रिएटिंग द पॉजिटिव चार्ज, एंड हियर इट इज गोइंग टू बी नेगेटिव चार्ज अगर आप रिलेटिव चार्जेस की बात करें तो. नाउ व्हाट विल हैपन, these protons will go to this particular side of the membrane. इन्हें यहाँ पर जाना होगा, तो ये जाएंगे किस हिसाब से? यहाँ पर आपका fifth complex of electron transport system लगा होगा. This is called as your complex number 5, which is even termed as your ATP synthase complex. So ATP synthase complex is going to be present over here. As the name indicates, it is going to synthesize the ATP. ऑलराइट, ये आपका एटीपी को सिंथेसाइज करेगा. कैसे करेगा वो जानने से पहले एक साइंटिस्ट का नाम यहां पर देख लेते हैं, पीटर मिशेल. ओके, सो पीटर मिशेल इज द साइंटिस्ट हु बेसिकली गिवन दिस हाइपोथेसिस कॉल्ड एज केमी ऑस्मोटिक हाइपोथेसिस, जो कि ये बताती है कि आपका प्रोटॉन ग्रेडियंट से किस तरीके से आपकी एटीपी जनरेट होती है. सो देयर आर अ लॉट ऑफ प्रोटॉन्स इस साइड पहुंचाने हैं, यहां पर आपका एटीपी सिंथेस प्रेजेंट होगा विच इज फॉर्म्ड अप ऑफ द proteins. Now, आपके membrane के अंदर जो फंसा हुआ protein होता है, जो जुड़ा हुआ protein होता है membrane के साथ, let's say this is your membrane. अगर आपकी membrane इस तरीके से है, okay, इस तरीके से अगर आपकी membrane है, इसके बीच में जो protein लगा होता है, this protein is called as your integrated protein or the integral protein. So ये जो आपका F naught particle है यहाँ पर, ये आपका integrated protein या integral protein की तरह behave करता है. And समझ लीजिए ये आपकी मेम्ब्रेन है. ओके, मेम्ब्रेन का एक पार्ट है ये वाला. इसके ऊपर अगर कोई प्रोटीन लगा हुआ है इस तरीके से सुपरफिशियली, देन इट इज गोइंग टू बी द पेरिफेरल प्रोटीन, जाहिर सी बात है.
सो आपका F1 जो पार्टिकल है जिसे आप हेड बोलते हैं, ATP सिंथेस का हेड जिसे आप बोलते हैं, दैट विल बी योर पेरिफेरल प्रोटीन इन नेचर। जाहिर सी बात है, नाम से ही सब कुछ साफ हो रहा है। ओके, सो दिस इज योर इंटीग्रल पार्ट जो कि क्या करता है, जो हेल्प करता है आपका ट्रांसपोर्ट में। सो दिस इंटीग्रल पार्ट हेल्प्स इन द ट्रांसपोर्ट ऑफ प्रोटॉन्स फ्रॉम वन एंड टू द अदर एंड, एंड दिस F1 पार्टिकल हैज अ साइट टू सिंथेसाइज द ATP। यहां पर ये साइट आपकी क्या करती है, ये साइट आपकी ATP मॉलिक्यूल्स और आपका इनऑर्गेनिक फॉस्फेट को कंबाइन कराने का काम करती है। सो दिस इज द मेन साइट फॉर द सिंथेसिस ऑफ योर ATP मॉलिक्यूल। अब यहां पर क्या होगा, काफी सारे प्रोटॉन है, सो जब यहां से दो प्रोटॉन्स पंप होते हैं दोस्तों, तो ये काफी सारी एनर्जी साथ में लेकर जाते हैं, कॉल्ड एज प्रोटॉन मोटिव फोर्स। सो वो जो प्रोटॉन मोटिव फोर्स है, जब ये इस साइड पंप करे जाएंगे बाय द वर्च्यू ऑफ F0 पार्टिकल या F0 पार्टिकल, तो यहां पर जो ATP और इनऑर्गेनिक फॉस्फेट सेपरेटली प्रेजेंट होते थे, इन दोनों को कंबाइन करने की एनर्जी मिल जाएगी एंड दे विल बी गेटिंग कन्वर्टेड इनटू द ATP। इस तरीके से आपकी ATP जनरेशन जो है वो हो जाती है। जितने ज्यादा आपके प्रोटॉन्स पंप किए जाएंगे उतनी ज्यादा आपकी ATP बनेगी। जाहिर सी बात है, आपको एक चीज याद रखनी है कि ये जो राउंड हेड पार्टिकल है ये आपका हमेशा मैट्रिक्स की साइड होता है, यानी कि आप इंटर मेम्ब्रेनस स्पेस से प्रोटॉन्स उठाकर और उसे मैट्रिक्स की साइड पंप कर रहे हैं। दिस प्रोसेस इज कॉल्ड एज केमी-ऑस्मोटिक हाइपोथेसिस ऑफ ATP सिंथेसिस, और ATP सिंथेसिस करने वाले इस प्रोटीन का नाम है कॉम्प्लेक्स 5 या फिर ATP सिंथेस। और ये हाइपोथेसिस दी किसने थी, पीटर विशल नाम के एक साइंटिस्ट ने दी थी, जो कि काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है फ्रॉम एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू। ओके, फोटोसिंथेसिस में भी आप इसे पढ़ेंगे अलग तरीके से। ओके, थोड़ी सी वहां पर डिटेल जो है चीजें आ जाती हैं, तो इसको हम दोनों तरीकों से जो है देखेंगे। सो यहां पर काफी आसान था इसे याद करना, कोई ज्यादा बड़ी बात नहीं है। दिस इज द हेड पार्ट एंड दिस इज द मेम्ब्रेन इंटीग्रेटेड पार्ट ऑफ अ प्रोटीन, और ये दोनों हेल्प करते हैं, ये तो हेल्प करता है ट्रांसपोर्ट करने में, ये हेल्प करता है ATP को सिंथेसाइज करने में। सो पर टू प्रोटॉन्स 1 ATP मॉलिक्यूल इज सिंथेसाइज्ड। ओके, दिस वॉज समथिंग जो कि आप लोगों को यहां पर पढ़ना था। सो दिस इज अबाउट द केमी-ऑस्मोटिक हाइपोथेसिस। अगर आपको वीडियो समझ में आ गई, देन यू कैन गिव दिस वीडियो अ बिग फैट थम्स अप। अब अपने दोस्तों के साथ जो है इस वीडियो को शेयर कर सकते हैं, एंड यू कैन स्टे ट्यून्ड फॉर द कमिंग वीडियोस ऑन दिस चैनल। थैंक यू सो मच गाइस।